हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आप सबका फार्मा मेडिसिन पर। आज हम ऐसी सिरप के बात करने वाले हैं कफ सिरप के बारे में, जिसका नाम है एलेक्स। यह एलेक्स ग्लेनमार्क कंपनी की आती है और यह एक कफ सिरप है। कफ सिरप है। कफ मतलब खांसी। खांसी के अंदर क्या होता है? खांसी एक रक्षात्मक शारीरिक प्रतिक्रिया है जो श्वास नली में उपस्थित अपने ग्राही अंगों को उत्तेजित होने से आती है। खांसी के फलस्वरूप क्या होता है? श्वसन मार्ग में स्थित जो कण रहते हैं, जो भी बलगम रहता है, उसका हानिकारक पदार्थ श्वसन मार्ग से बाहर निकाल दिए जाते हैं खांसी के द्वारा। सूखी खांसी जो हानिकारक पदार्थों को बहुत कम मात्रा में बाहर निकाल पाती है श्वास नली से, लेकिन जो बलगम वाली खांसी है वह जो श्वास नलिकाएं हैं उनसे बलगम वाली खांसी उन कण को बाहर निकाल देती है। तो उसी के लिए हम बात करने वाले थे इस सिरप की। इस सिरप के अंदर रहता है डेक्स्ट्रोमेथार्फोन हाइड्रोब्रोमाइड, फेनिलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड इसके अंदर रहता है तथा क्लोरोफेनिरामाइन भी इसके अंदर रहता है। बात कर लेते हैं डेक्स्ट्रोमेथार्फोन इसके अंदर कितना रहता है। तो इसके अंदर 10 mg डेक्स्ट्रोमेथार्फोन रहता है। और फेनिलेफ्रिन की बात करते हैं इसके अंदर तो 25 mg इसके अंदर यह रहता है। क्लोरोफेनिरामाइन इसके अंदर 5 mg अवेलेबल रहता है, जो कि आपको सूखी खांसी में यूज़ किया जाता है इस सिरप को। ये सिरप क्या करता है? श्वसन मार्ग की म्यूकोसा जो रहती है उन पर एक चिकनी रक्षात्मक परत बनाती है, जिससे रोगी को सूखी खांसी में राहत मिलती है और गले में भी काफ़ी आराम मिलता है इस सिरप के लेने से। इसकी डोज़ की बात करते हैं, क्या डोज़ है इसकी? तो आप इसे दिन में 3 बार ले सकते हैं, सुबह, दोपहर और शाम। खाना खाने के बाद आप इसे 10 ml ले सकते हैं 18 से 60 साल की उम्र के बीच में, और आपको डॉक्टर की सलाह अनुसार ही इस सिरप को लेना है। तथा यदि बच्चों में इसे देना हो आप तो 5 साल से 12 साल तक के बच्चों को आप सुबह और शाम दे सकते हैं 5-5 ml खाना खिलाने के बाद। इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करते हैं, क्या साइड इफ़ेक्ट हैं इसके? तो आमतौर पर साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं उल्टी होना या दस्त लगना, कॉन्स्टिपेशन की दिक्कत होना या सर दर्द होना या फिर स्किन पर रैशेस होना, इसके साइड इफ़ेक्ट देखे गए हैं। आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे यह सिरप आसानी से मिल सकती है। एलेक्स नाम से आप किसी भी मेडिकल स्टोर से इस सिरप को ले सकते हैं। इसकी MRP की बात कर लेते हैं तो इसकी 108 रुपये MRP अभी है। तो आप इसे डॉक्टर की सलाह अनुसार ही लें, क्योंकि यह वीडियो बनाया गया है एजुकेशन के लिए। जो भी मेडिकल से रिलेटेड स्टूडेंट हैं उनके लिए वीडियो नॉर्मली जानकारी के लिए बनाया गया है, ना कि आप वीडियो देखकर कोई दवाई लें।